वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं। ये हमारे पास कॉकटेल पैरट है, ब्रीडर पेयर है, अंडों पे आया हुआ है। ये मेल है, इसका टेल वगैरह चेक करें, बहुत ही खूबसूरत है। बॉक्स वगैरह लगाया हुआ है मैंने इसे। ये मेल है, इसका फीमेल आपको दिखाते हैं। अंडों पे बैठी हुई है, ये देखो। चेक कराते हैं, अंडों पे बैठी हुई है फीमेल। एक अंडा दिया हुआ है, पिल्ला। मज़ीद अभी 3 अंडे बाकी हैं। 4 से 5 अंडे देते हैं। चेरी में ब्रीडर पेयर, खूबसूरत पेयर है। ये फीमेल है इसकी, ये मेल है। ब्रीडर पेयर है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा पेयर है। देख सकते हैं, काटने जाती है। वो देखें, एक अंडा दिया हुआ है, नज़र आ गया होगा सब भाइयों को। बहुत ही खूबसूरत पेयर है। जिस भाई को चाहिए इनबॉक्स में रब्ता करें। लाइक चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और